हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। अगर आप कुछ बनाना चाहते हैं, बिगनर है खाना कुक में, तो आपके लिए ये रेसिपी बहुत परफेक्ट रहेगी। सबसे पहले मैंने बॉयल आलू ले लिया है, उसको छील लिया है। उसमें खूब सारे उसको कट करके खूब सारे मसाले डाल दिए हैं। अब इसको मैं फ्राई करूँगी। पूरा वीडियो देखने के लिए मेरे उस चैनल पे अपलोड है, आप इसमें सारा डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं। इसे बनाना बहुत ही आसान है, बहुत ही कम मसालों में बन जाती है, झटपट से दाल चावल के साथ बहुत ही टेस्टी लगती है। थैंक यू फॉर वॉचिंग। ओके, अल्लाह हाफिज़।